देखिए मेरे पास एक रोलेक्स का एक रोलेक्स का होम थिएटर आया हुआ है जिसमें हमारे डबल 4 इंच के स्पीकर लगे हुए हैं। इसमें हमारा 62 आईसी लगा हुआ है। इसको पावर लाइन से कनेक्ट करने के बाद जब इसमें प्रॉब्लम है तो इसमें हमारा नो साउंड की दिक्कत है। तो इसको हम पावर लाइन से कनेक्ट कर देते हैं और इसको देखें, पावर लाइन से मैंने कनेक्ट तो कर दिया है लेकिन इसमें कोई भी डिस्प्ले वगैरह नहीं आ रहा। और जैसा कि इसमें हमारा वॉल्यूम वगैरह जो है पूरा फुल पर है, फिर भी इसके बाद जो साउंड हमारा नहीं आ रहा। तो ऐसा प्रॉब्लम क्यों होता है? तो हमारा जो प्रॉब्लम होता है 99% हमारा मेन आईसी जो हमारा आवाज़ के लिए लगाया जाता है वो हमारा ख़राब हो जाए तब हमारा प्रॉब्लम होता है। तो इसमें हमारा देख सकते हैं सिंगल आईसी, इसमें हमारे बटन जो है बटन का तार टूट चुका है जिसको मैंने डायरेक्ट कर दिया। अगर कुछ से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका आईसी है, आईसी हमारा इसका 62 का लगा हुआ है जिसको मैं खोल लेता हूँ फिर आपको जो इसका आईसी लगा हुआ आईसी का नंबर 62 है। और इसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट इसको काट पीट कर निकाल देंगे आईसी को। तो देखें आईसी को मैंने तोड़ के इसके पिन को निकाल दिया। इसका नंबर हमारा देख सकते हैं इस आईसी के ऊपर छेद भी हो चुका है। यहाँ पर देखें, ध्यान दें तो यहाँ पर इस आईसी के ऊपर छेद भी हो चुका है। और हमारे इसका जो आईसी है 62 है। इसका नंबर आपको क्लियर करके नहीं दिख पा रहा जो कि मैं दिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर इसका नंबर 62 यहाँ पर छेद हो चुका है इसलिए हमारा साउंड नहीं आ रहा। मेरे पास दूसरा आईसी है जो कि मेरा 62 है। यहाँ पर देख सकते हैं CD कंपनी का ओरिजिनल आईसी है 62। तो यहाँ पर इस आईसी पर तो छेद ही हो चुका, तो हम क्या करेंगे, इसमें मेरा CD 62 है। इसके मैं पिन यहाँ पर इसके हिला डुला कर तोड़ दिया हूँ। आप ऐसे निकाल सकते हैं। आप एक एक पिन को निकाल देता है। यहाँ पर यह आईसी को फिक्स करते हैं फिर दिखा। इस जगह पर हमने इस आईसी को यहाँ से रिमूव कर दिया है। आईसी जिस प्रकार से आपको निकालेंगे उसी प्रकार से लगाएंगे। तो हम जिस प्रकार से निकाले तो उसी प्रकार से मैं आईसी को यहाँ पर शिफ्ट कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ शोल्डर वगैरह। इस आईसी को यहाँ पर फिक्स कर दिया है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये आईसी फिक्स हो चुका है प्रॉपर्ली। अब इसको एक बार हम पावर लाइन से कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारा आवाज़ जो है आ जाता है कि नहीं। हालाँकि आवाज़ आ जाना चाहिए क्योंकि इसमें जो आईसी है फट चुका था। तो इस जगह पे जो इसका ऑडियो आउटपुट वाला पैनल से पॉइंट था इसका मैंने कनेक्टर निकाले तो भूल चुका था, तो उसको मैं नहीं लगा पाया था। अब मैं इसको लगा देता हूँ और हमारा आवाज़ जो है आ जाएगा। FM mode। तो इसमें हमारा आवाज़ जो है आ चुका है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसको फाइनली मैं फिटिंग करके आपको दिखा दूंगा। यहाँ पर इसका हमारा प्रॉपर्ली ऑन हो चुका है, हमारा आवाज़ वगैरह सब कुछ कर रहा है। इसको FM पर कर देते हैं। FM mode। हमारा साउंड वगैरह सब कुछ आ रहा है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर रख लें इस बार वीडियो देखने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।